वाराणसी के बादशाह बाग कॉलोनी में इस वक्त मैं मौजूद हूं शुभम जायसवाल के आलीशान मकान के बाहर जो उसने बनाए हैं यहां पर, और उसकी तस्वीरें मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये आप देख सकते हैं कि दुर्गावती निवास के नाम से ये C19/15 यहाँ पर ये मकान है। जायसवाल से इस पे लिखा हुआ है। इस वक्त शुभम जायसवाल और उसके पिता दोनों फरार बताए जा रहे हैं। पुलिस उनके लिए जगह जगह दबिश कर रही है और इस पूरे अवैध कप सिरप का जो एक ट्रेड चल रहा था, एक तस्करी चल रही थी अंतर्राज्यीय और यहाँ तक कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी, उसके किंग पिन में शुभम जायसवाल को आरोपी। ये है सीक्रेट रेसिपी MDH का जीरा सिप जल जीरा मसाला। सिप सिप जीरा सिप MDH का जल जीरा सिप MDH का जल जीरा सिप माना जा रहा है, जिसकी तलाश लगातार UP-STF और पुलिस कर रही है। इस वक्त मैं इस मकान के सामने यहाँ पर मौजूद हूँ और जो तस्वीरें हम आपको दिखाएंगे, ये एक बादशाह बाग कॉलोनी जो वाराणसी की एक पॉश लोकेलिटी है, वहाँ पर ये मकान है। और मकान जिस तरीके से बनाया गया है उसको आप बिल्कुल तस्वीरें ही देखकर जान सकते हैं कि ये आलीशान मकान है। इसमें जगह जगह पर CCTV कैमरे और तमाम जो मॉडर्न फैसिलिटीज़ होती हैं वो इसमें मौजूद हैं। लेकिन ये मकान जिस व्यक्ति का है वो पिता और पुत्र दोनों इस वक्त पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं, फरार बताए जा रहे हैं। और जो कफ सिरप का अवैध नशे का कारोबार चल रहा था देश के कई राज्यों में और यहाँ तक कि नेपाल बांग्लादेश तक, उसके मुख्य आरोपी जो हैं वो शुभम जायसवाल माने जा रहे हैं। TV9 भारतवर्ष के लिए दुर्गेश के साथ वाराणसी से मैं अभिजीत ठाकुर। इस वक्त मैं वाराणसी के दवा मंडी में मौजूद हूं, जो कि पूर्वांचल का सबसे बड़ा हब है मेडिसिन के ट्रेड के लिए। और वहां पर शुभम जायसवाल की एक मेडिसिन की दुकान होती थी, दवाइयों की दुकान होती थी, वृद्धि फर्मा करके, जो कि अभी भी मौजूद है। सामने हम आपको तस्वीरें दिखाते हैं। ये बोर्ड देखिए, न्यू वृद्धि फर्मा के नाम से ये होलसेलर मेडिसिन डीलर अपने आप को बताता था कि 61/115 ये दवाई की दुकान है, जो कि सप्तगर दवा मंडी वाराणसी में स्थित है। और इस वक्त यहाँ इस पर ताला लगा हुआ है। ये दुकान जो है कुछ दिनों से बंद है। यहाँ के आसपास के लोगों से जब हमने बातचीत की तो जानकारी मिली कि जब से ये कफ सिरप वाला कांड खुलना शुरू हुआ तब से ये दुकान जो है बंद है, इस पर ताला लगा हुआ है। उसके अलावा जिन जिन ब्रांड्स में ये डील करते हैं, यानी स्टॉकिस्ट किन किन चीज़ों के हैं, एक बार दुर्गेश आप सामने से आइए, तस्वीरें हम आपको दिखाते हैं। इन्होंने स्टॉकिस्ट किन किन चीज़ों के हैं उसमें इन्होंने मेंशन किया है एरिस्टो फार्मास्यूटिकल्स, एबॉट हेल्थ केयर, एबॉट इंडिया लिमिटेड और उसके अलावा तमाम नाम। और ये दोनों नाम इसलिए मैं खासकर आपको दिखाना चाहूँगा क्योंकि इन्हीं के ब्रांड के जो कफ सिरप थे उसकी डीलिंग, अवैध तस्करी करता था शुभम जायसवाल। और करोड़ों करोड़ के कफ सिरप की शीशियाँ उसने न केवल बिहार के अलग अलग राज्यों में बल्कि नेपाल और बांग्लादेश भी अवैध तरीके से पहुंचाए और उससे करोड़ों रुपए की कमाई की। ये दवाई दुकान केवल एक मुखौटा था जो कि चलाया जा रहा था। हमने आसपास के लोगों से बातचीत की, उन्होंने बताया कि शुभम जायसवाल खुद इस दुकान पर 2 से 4 बार उन्हें दिखा होगा। 2 साल पहले ये नई दुकान खोली गई। इससे पहले दवा मंडी में ही पीछे एक पुरानी दुकान होती थी और यहाँ पर ज़्यादातर स्टाफ या फिर उसके पिता बैठते थे। लेकिन अब जो हालात है यहाँ पर वो ये कि शुभम जायसवाल की इस दुकान पर हम मौजूद हैं और यहाँ पर ताला लगा हुआ है जब से ये प्रकरण खुलना शुरू हुआ है। तो इस तरीके से दवा मंडी में बैठकर, जो कि दवाइयों के कारोबार का पूरा हब है, वहाँ पर 125 से ज़्यादा फर्म को उसने दवाइयाँ बेची और वो भी सिर्फ कागज़ों पर, असल में नहीं। और वहाँ से सप्लाई होती थी अवैध तरीके से, कहाँ, ट्रकों में भरकर नशे के काम के लिए अलग अलग राज्यों में और यहाँ तक कि नेपाल और बांग्लादेश तक। TV9 भारतवर्ष के लिए दुर्गेश के साथ वाराणसी से मैं अभिजीत ठाकुर। ये है सीक्रेट रेसिपी MDH का जीरा सिप जल जीरा मसाला। सिप सिप जीरा सिप MDH का जल जीरा सिप